जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अनुराग। दोस्तों, मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350 BS6 मॉडल का रिव्यू। ये गन मेटल वेरिएंट है और इस वीडियो में मैं आपको इस बाइक से रिलेटेड हर एक बात बता दूंगा। क्या क्या इसमें कंपनी ने चेंज किया है, क्या इस पे फ़र्क पड़ा है, कितना ये रिफाइंड हुई है बाइक, कितना माइलेज बढ़ा है, कितनी वाइब्रेशन कम हुई है, क्या प्राइस आपको इस बाइक का पड़ेगा ऑन रोड। पहले हम इस बाइक को पूरा एक बार देख लेते हैं और जब आप इस बाइक को देखेंगे तो आपको लगेगा कि कोई चेंज कंपनी ने नहीं किया है। और ये बात सही भी है काफ़ी हद तक, क्योंकि लुक्स के मामले में कोई भी चेंज कंपनी ने नहीं किया है और मुझे इस चीज़ से कोई शिकायत भी नहीं है कंपनी से, क्योंकि ओवरऑल लुक्स के मामले में बाइक बहुत अच्छी लगती थी शुरू से ही। आप इंजन भी अगर देखेंगे तो इंजन भी बिल्कुल वही है, पावर डिलीवरी भी सेम है, उतना ही इसमें ताकत दी गई है, उतना ही टॉर्क दिया गया है। जो मेन चेंज इसमें किया गया है, जो पहला चेंज सबसे बड़ा चेंज है, वो है फ्यूल इंजेक्टर। देखिए, पहले कार्बोरेटर आता था, फ्यूल इंजेक्शन इसमें कर दिया गया है, फ्यूल इंजेक्टर आ गया है। दूसरा, जब आप इसमें चेंज देखेंगे तो ये एलॉय व्हील्स अब आप इसमें देखेंगे, रिफ्लेक्टर लाइट इसमें आ गई है, ट्यूबलेस टायर भी इसमें अब दे दिए हैं, ड्यूल चैनल ABS पहले भी था, अभी भी है ये। और इसके अलावा जो आप इसको देखेंगे, क्योंकि पहले भी इसमें ड्यूल डिस्क आते थे, अब भी इसमें ड्यूल डिस्क ही आ रहे हैं, तो यहाँ भी अब एलॉय व्हील आप जैसे देख सकते हैं, ट्यूबलेस टायर है, ये बेहतर है पहले से। पहले ट्यूब टायर आते थे, अब ट्यूबलेस टायर आ रहे हैं। एक जो मुझे बहुत बड़ी शिकायत थी रॉयल एनफील्ड से, वो ये थी कि ट्रिप मीटर और फ्यूल मीटर नहीं देती थी, और अब भी वो शिकायत बरकरार है। पता नहीं क्यों इस बात को नहीं समझ पा रही रॉयल एनफील्ड कि ये चीज़ भी ज़रूरी है। खैर, आगे बढ़ते हैं। अब मेरे हिसाब से जो ये एलॉय व्हील दिए हैं ये बेहतर है। यहाँ पे एग्जॉस्ट में आप देख सकते हैं कैटेलिटिक कन्वर्टर और ऑक्सीजन सेंसर दिया है पोल्यूशन कम करने के लिए। और एक चीज़ जो मैं कहूँगा कि बेहतर हुई है, वो ये कि जो एग्जॉस्ट है, जो एग्जॉस्ट की शील्ड है, इसको लंबा कर दिया है। ओवरऑल ये मैंने एक बार बताया भी था कि इसमें पैर जलने का खतरा बना रहता है, तो थोड़ा सा ये सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से बेहतर है। बाकी सब चीज़ें बाइक में कोई ऐसा कुछ खास चीज़ में बदलाव नहीं किया गया है, उतना ही चौड़ा आपको टायर मिल रहा है अब भी। ओवरऑल अब मैं इसकी बात करता हूँ इसकी माइलेज की, तो माइलेज में अब आपको करीबन 5 से 6 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज आपको बढ़ा हुआ मिलेगा। मेरी टेस्ट राइड में मैंने जो इस बाइक से माइलेज अचीव किया है, मिनिमम माइलेज मुझे इस बाइक से मिला 41 किलोमीटर पर लीटर का, और मैक्सिमम माइलेज इस बाइक से मिला मुझे 48 किलोमीटर पर लीटर का। मेरे हिसाब से माइलेज बहुत ही बेहतर है। साथ ही साथ जो इसकी टॉप स्पीड है वो लगभग उतनी है, 110-115 की टॉप स्पीड मैंने इस बाइक से अचीव की है। वाइब्रेशन के बारे में अगर मैं बात करूं, वाइब्रेशन क्योंकि बहुत बड़ी समस्या थी इस बाइक की, वाइब्रेशन अभी भी है। एक स्पीड पर जाके लगभग 50 किलोमीटर की स्पीड पर जाके वाइब्रेशन पहले से कम महसूस होती है और पिकअप पहले से ज़्यादा महसूस हुआ मुझे। इस वीडियो के बाद मैं इसमें एग्जॉस्ट की साउंड भी बताऊँगा। ऑन रोड प्राइस इस बाइक की है 1,95,000 रुपये। अब सुनिए आप इसकी एग्जॉस्ट साउंड।